Pooja plastic bottles fit every lifestyle, leak-proof, durable, and made from 100% safe virgin plastic. Pooja plastic bottles. Sip smart, sip fresh. और भोपाल से बड़ी खबर, जहां कफ सिरप फैक्ट्री का मामला, मास्टरमाइंड राहुल कुशवाहा अरेस्ट कर लिया गया है। एसटीएफ ने इसे गिरफ्तार किया है। साथ ही एसटीएफ ने राहुल को कोर्ट में पेश किया। 7 दिन की रिमांड मांगी गई है। एसटीएफ ने 2 करोड़ की कफ सिरप पकड़ी थी। बता दें आपको कि इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड अब पुलिस की हिरासत में है। कफ सिरप फैक्ट्री मामले को लेकर मास्टरमाइंड राहुल कुशवाहा को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है।